हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। तो कैसे हो गाइस? हमारे पास अभी है ना, हमारे खुद के फार्म के 2 ब्लू गोल्ड के चीक अवेलेबल है। जिस किसी को भी चाहिए वो हम लोगों को कांटेक्ट कर सकता है। अभी ये चीक करीबन 45 डेज़ का है। एक चीक 45 डेज़ का है और एक चीक 40 डेज़ का है। जिस किसी को भी चाहिए वो हम लोगों को कांटेक्ट कर सकता है, डीएम कर सकता है। अभी इन लोगों का हैंड फीडिंग का टाइम है, इनको हैंड फीडिंग अभी दिया जाएगा। और दूसरी बात ये है कि ये जो बच्चे हैं हमारे, इनका रेट हमारे यहाँ जो दूसरे जो मार्केट में रेट चल रहा है उससे ज़्यादा ही रहेगा। तो जिस किसी को भी अगर प्रीमियम चीज़ चाहिए तो वही लोग कांटेक्ट करें, क्योंकि हम लोग रेट पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं, हम लोग क्वालिटी में काम करते हैं। तो थैंक यू सो मच। ऐसे ही प्यार बनाए रखिए। और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और इंस्टा पे देख रहे हैं तो फॉलो जरूर कीजिए।